नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मास्टर मैकेनिक में। फिर से आज एक नई वीडियो लेकर आए हैं। फोर्ड एंडेवर 2.2 लीटर 4 सिलेंडर इंजन डेड है, सीज हुआ है। और गाड़ी हम लोग जयपुर हाईवे से टो करके लेकर आए थे 15 से 20 दिन पहले। कस्टमर को एस्टिमेट दिया है, अप्रूवल मिल गया है। तो अब सोचने वाली बात यह है कि इंजन रिपेयर करेंगे या क्या करेंगे। आपने सुना होगा मोबाइल अनबॉक्सिंग, लैपटॉप अनबॉक्सिंग। तो नया इंजन कंपनी से आया है फोर्ड से। मेरे ख्याल से शायद पहली वीडियो होगी जो आपको यूट्यूब पे या किसी और चैनल के थ्रू, जिस भी माध्यम से आप मुझे देख रहे हैं, जो किसी गाड़ी के अंदर में आप न्यू ब्रांड इंजन कंपनी का अनबॉक्सिंग होते हुए देखेंगे और गाड़ी में लगते हुए देखेंगे। तो दोस्तों, कल रात को इंजन आ गया था कंपनी से, उतार लिया गया है इंजन को। अब इसकी शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग। देखते हैं अंदर कौन सा जादू का सामान निकलता है इसके अंदर में। कंप्लीट न्यू इंजन, फोर्ड पैकिंग, न्यू ब्रांड इंजन, टैप एंड कवर से लेके नीचे चैम्बर तक। डीजल पंप नहीं लगा हुआ है, किसी भी तरीके की और असेंबलीज नहीं है जो यूजली इंजन के अंदर में आती भी नहीं है। बाकी अब इस वाले इंजन को उतारते हैं, पुराने वाले को, और इसको रीअसेंबल्ड करके, इस इंजन को रीअसेंबल्ड करके गाड़ी में लगाते हैं। पुराना इंजन उतारेंगे, उसकी वीडियो भी आपके साथ में दोबारा से इसके आगे आपको देखने को मिलेगी। नया इंजन रीअसेंबल्ड करेंगे, वो भी देखने को मिलेगा, गाड़ी में लगते हुए देखने को मिलेगा। उसके बाद गाड़ी ट्रायल पे चलेंगे, वो भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, तैयार है नया इंजन गाड़ी में चढ़ने के लिए। असेंबल्ड कर दिया हम लोगों ने इसको। पहले आपने देखा होगा तो, और अब में बड़ा फ़र्क आ गया है, क्योंकि वो नंगा इंजन होता है। टैप एंड टू चैम्बर कवर अभी सब फिट कर दिया है। ये इसका टर्बो सिस्टम है, टर्बो नहीं डली है अंदर की, कोर ख़राब थी गाड़ी की। तो अभी चढ़ाते हैं गाड़ी में, स्टार्ट करके देखते हैं। अभी से 1 दिन लग जाएगा कम से कम फिटिंग होने में। तैयार है इंजन की कंप्लीट फिटिंग। स्टार्ट करने जा रहे हैं। डीजल की एयर निकालेंगे, लाइन की सिर्फ। मार योरसेल्फ। बंद कर, लगा कपड़ा, लगा इंजेक्टर के। उम्मीद यही है ऑप्शन स्टार्ट होनी चाहिए। देखते हैं, कलर स्टार्ट। बंद करके स्टार्ट कर। हाफ सेल्फ होनी चाहिए, करो।